सबसे पहले ना जैकेट पहन लेती हूँ। इतनी ठंड लग रही है मुझे, क्या बताऊँ आप लोग को। भगवान। गाइस, मैं सोई हुई थी और सोते सोते मेरी अचानक से आँख खुल गई और मैं पूरी तरह से डर गई, जो कि देख सकते हैं। आप लोग को आवाज़ आ रही है कि नहीं बताइएगा मुझे। सुनाई दे रहा है आप लोग को? सुनाई नहीं देता होगा या देता भी होगा आप लोग को। तो गाइस, पानी आ गया है और पानी में ना मतलब कि टप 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 आवाज़ आ रही है और मैं इतनी डर गई, मतलब कि मुझे तो ऐसे डर लगता है बहुत ज़्यादा गाइस। तो मुझे लगा कि हाय, कमरे में कौन आ गया। सो गई थी, बहुत ठंड लग रही है। जब सो के उठो गाइस तो पता है, जब आप सो के उठोगे ना तो बिस्तर से निकलने का मन नहीं करेगा और कंबल में परे परे मतलब कि शरीर पूरी तरह से गर्म हो जाता है। तो उठो ना तो और ठंड लगती है बहुत ज़्यादा। मुझे तो बहुत ठंड लगती है जब मैं सो के उठती हूँ। तो जब काम करती रहती हूँ बिल्कुल ठंड नहीं लगती। थोड़ी सी शरीर को आराम मिलता है, रिलैक्स मिलता है। जब मेरा बेटा ट्यूशन जाता है तभी मुझे शरीर को रिलैक्स मिलता है, आराम मिलता है मुझे शरीर को। और उसमें भी आराम करके क्या फ़ायदा, ऐसा आराम का जो फिर आराम करने के बाद उठ के चाय बनाओ बच्चों का, फिर खाना बनाओ, ये बनाओ वो बनाओ, टेंशन टेंशन। आज कपड़े धोई थी, आधे कपड़े मैंने उतार के रख दिए, अब आधे कपड़े अभी उतारना है। अब इसकी टेंशन हो गई है कि चलो कपड़ा उतार के लाते हैं। चलो कपड़े उतार के लाते हैं गाइस। पता नहीं मेरी वीडियो कैसी बन रही है, शीशे में देख रही हूँ अपने आप को वीडियो बना रही हूँ। तो सबसे पहले ना जैकेट पहन लेती हूँ। इतनी ठंड लग रही है मुझे, क्या बताऊँ आप लोग को। इस ठक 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 के वजह से मैं जग गई। अब जाके बंद हुआ, ठक ठक। है, बंद ही नहीं हो रहा। चलो शुक्र है। पहले पहनूंगी टोपी। देखिए टोपी धोई थी और टोपी नहीं सूखा है, थोड़ा थोड़ा गिल्ला है, डाल लेती हूँ। अब जाके थोड़ी आराम मिल रही है। मेरे कपड़े, जो कि कपड़े सारे उतारने पड़ेंगे। ये देखिए, सारे कपड़े मेरे नहीं है, आधे कपड़े हैं जो कि बाकी किसी और का है। मेरे हस्बैंड जी का इतना मैंने जीन्स धो दिया था। देखिए ठंड के वजह से मौसम देख लीजिए आज का कैसा हुआ है, पालक पुलक लगा हुआ है। और ये देखिए मौसम कैसा हो पड़ा है। इतना मैंने कपड़ा उतार लिया है, देख सकते हैं। इतना कपड़े उतारने के बाद बाकी कपड़ा भी है। कपड़ा इधर है मेरा, इसको भी उतार लेते हैं। इतना कपड़ा उतारने के बाद ये देखिए, इतना कपड़ा मैंने तय मार के रखा हुआ था और इतना कपड़ा भी उतारा है। सच बोलूँ तो इसमें से आधे कपड़े सूखे आधे गीले, तो मैंने सारा उतार लिया। इसलिए उतार लिया मैंने सारा कि रात हो जाएगी फिर ठंडा हो जाएगा, तो बाकी का कल सुखा देंगे। थोड़ा सा धूप निकला हुआ था। ये देखिए, ये ब्लॉग में शीशा में देख रही हूँ अपने आप को कि मेरा क्लीन आ रहा है कि नहीं। तो चलो चाय बना लेते हैं इससे, सूखा दूध से। पानी गरम। आज मैं चाय बनाऊंगी गुड़ में।
ये देख सकते हैं। चाय में मेरी आ गई उबाल। थोड़ा सा चाय पकने दूंगी, उसके बाद मैं डालूंगी गुड़। तो देखिए गाइस, बन गई मेरी चाय। और चाय पीते पीते कपड़े का करेंगे तह मारेंगे। बहुत टेस्टी बनी है। आप लोग ये मत सोचिएगा वीडियो में कि मैंने मुंह में लगा के ऐसे ही तारीफ कर रही हूँ। गर्म है लेकिन मैंने थोड़ा सा पिया। और पाउडर वाले दूध का मैंने चाय बनाया तो टेस्ट थोड़ा सा अलग है। और गुड़ मैंने डाल दिया तो बहुत अच्छा लग रहा है। गुड़ का चाय मुझे बहुत अच्छा लगता है। चलिए कपड़े का भी तय मार लेते हैं, क्योंकि बेटे को भी लाने जाना है ट्यूशन से, उसका भी टाइम होने वाला है। फटाफट काम निपटा लेते हैं। और जाते जाते बोलूँगी गाइस, बताइएगा मेरा वीडियो कैसा लगा। 1 मिनट, लग रहा है कूड़ा वाला आ गया है। चलिए कूड़ा जाते हैं देने। तो कूड़ा वाला भी काफ़ी दूर है। तो चलो गाइस, मैं वीडियो को एंड करती हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और मोनेटाइज कर दीजिएगा। आप लोग की सपोर्ट से मोनेटाइजर हो जाएगी, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो। बाय बाय।